ज़्यादा नॉइसी आवाज़ आता है कि जैसे टिक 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 आवाज़ आता है। आप गाड़ी कितने भी स्पीड में चला लो, जैसे आप घर से निकालोगे लगभग 3 से 4 किलोमीटर का डिस्टेंस जैसे आप कवर कर लेते हो, उसके बाद में ये जो टिक टिक की आवाज़ है आपको कंटिन्यूसली सुनाई देंगी। लेकिन इसका एक सोल्यूशन है जो मैं आपको आगे में बताऊंगा। अभी नहीं। गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। सो गाइस, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि कैसे मैं गिव अवे करने वाला हूँ, और पिछला वाला जो वीडियो है मेरा, उसमें मैंने बताया है मेरा टारगेट है कि कम से कम उस वीडियो के ऊपर में 20 लाइक होने चाहिए और 200 सब्सक्राइबर होने चाहिए। मतलब मेरे 113 सब्सक्राइबर पहले थे और मेरे को 87 सब्सक्राइबर चाहिए थे, मतलब 87 सब्सक्राइबर चाहिए थे, लगभग टोटल मिला के 200 सब्सक्राइबर चाहिए थे। इसके ऊपर में मैं उन लोगों को ऐसे 2 विनर होंगे मेरे पास, जिनको मैं देने वाला हूँ व्हील कवर, जो कि आप देख सकते हैं मेरे गाड़ी के अंदर में लगा हुआ है व्हील कवर। मैं वो व्हील कवर गिव अवे करने वाला हूँ ऐसे 2 व्यक्ति को, जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और वीडियो के ऊपर में एक प्यारा सा कमेंट करेंगे। ऐसे मैं 2 लोगों को ये व्हील कवर में गिव अवे करने वाला हूँ। सो गाइस, अगर आप भी अपने प्यारे सी बाइक के लिए एक प्यारा सा व्हील कवर ढूंढ रहे हैं जो कि मैंने अपने गाड़ी में लगाया हुआ है, ये आपको मिल सकता है फ्री में। करना कुछ नहीं है, बस करना इतना है कि आपको इस वीडियो को लाइक करना है और वीडियो के नीचे में एक प्यारा सा कमेंट करना है कि आपको व्हील कवर चाहिए, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, जो कि अक्षु N150 के नाम से इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। और आप भाग ले सकते हैं, इस पार्टिसिपेट कर सकते हैं कि मैं गिव अवे करने वाला हूँ व्हील कवर का। सो आप भी जीत सकते हैं। मैं 10 फरवरी 2025 को मैं इस गिव अवे का अनाउंसमेंट करने वाला हूँ कि किसको मिलेगा। सो मैं ऐसे 2 लोगों के नाम आपको बताने वाला हूँ कि वो कौन लोग हैं जिनको ये व्हील कवर मिलेगा। और हाँ, ये डिलीवरी चार्जेस वगैरह सब मेरे तरफ से रहेगा, आपको कुछ भी पे नहीं करना है, बस आपको एड्रेस दे देना है, मैं आपके घर में ये 2 व्हील कवर पहुँचा दूंगा। मतलब सबसे मेन बात गाइस, ये जो बाइक है, इस बाइक का जो हैंडल जो है वो टर्निंग रेडियस बहुत ज़्यादा है। अगर आप स्कूटी वगैरह से अभी स्कूटी वगैरह चलाते हो नॉर्मली, तो आपके लिए बाइक थोड़ी सी मुश्किल जाने वाली है। तो मैं बताऊंगा आपको, एक राउंड लेके बताऊंगा कि कैसा इस बाइक का जो टर्निंग रेडियस है बहुत ही ज़्यादा है। आप कोई भी भीड़ भाड़ वाले इलाके में अगर जाते हो, पार्किंग वगैरह करने की बारी आती है, तो पार्किंग में जैसे आप गाड़ी जाते हो, इधर गाड़ी रहती है, और अगर आप बीच में गाड़ी डालने की सोचते हो तो ये गाड़ी को बहुत आगे पीछे करने के बाद में वहाँ पे लगाना पड़ता है गाइस। ये मैं आपको सारी चीज़ें आपको वीडियो में डिटेल के साथ में बताऊंगा कि कैसे क्या लगाते हैं। लगा तो आप लोगे, लेकिन मैं आपको इसका मैं टर्निंग रेडियस बताऊंगा कि ये कितना घूमती है गाड़ी, कितना एरिया कवर करती है, पूरा फुल हैंडल घुमाने के बाद में ये कितना टर्निंग रेडियस लेती है। ये मैं सभी आपको चीजें बताऊंगा, एक एक करके मैं सारी चीजें आपको बताऊंगा। तो गाइस, मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ कि ये गाड़ी कितना टर्निंग रेडियस लेती है और आपको कितना मुश्किल जा सकता है, ये मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन उसके पहले सेफ्टी फर्स्ट आती है, तो मैं पहले हेलमेट पहन लेता हूँ। कोई भी काम करने से पहले सेफ्टी जरूरी होती है। तो गाइस, मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि ये गाड़ी टर्निंग कितना लेती है, और आप देखिएगा। गाड़ी का आवाज बहुत ही प्यारा है। गाड़ी का हैंडल पूरा घुमाया हुआ है, आप देखना कि कितना लेती है। तो गाइस, अभी आपने देखा कि इसने टर्निंग रेडियस कितना लिया। तो आपको इस बात से अंदाजा लग जाएगा कि आप कितना टर्निंग रेडियस लगता है इस गाड़ी को टर्न करने के लिए। गाइस, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि मैं अपने गाड़ी N150 को व्हील कवर लगवाने जा रहा हूँ और थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन करूँगा। जो मैंने पिछली वाली वीडियो में थोड़ा कम समय के कारण मैंने थोड़ा सा ही वीडियो डाला था, वो पूरा वीडियो मैं एडिट नहीं कर पाया और मैं बना भी नहीं पाया था उतना कि जितना मैं एडिट करके डाल सकूं करके। लेकिन मेरे को आज समय मिला है, तो मैं आज बता रहा हूँ इस वीडियो में कि मैंने अपने गाड़ी में क्या क्या काम किया, पूरे डिटेल के साथ में मैं आपको बताने वाला हूँ। और कौन सी सेफ्टी भी रखी है मैंने इसके अंदर में, क्योंकि क्या होता है ना, व्हील कवर जब लग जाता है ना अपने गाड़ी के ऊपर में, तो उसके जो नट बोल्ट वगैरह जो रहते हैं वो बाहर की तरफ इतने निकले हुए रहते हैं। सो मैंने इतने नहीं निकाले हैं। आपको मैं बताता हूँ कि मैंने कैसा क्या जुगाड़ किया और कैसे मैंने अपने गाड़ी को बेहतर बनाया। तो आइए देखते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आते हैं हम फ्रंट टायर के ऊपर में। यहाँ पे एक बढ़िया सा व्हील कवर लगवाया है मैंने, जो कि थोड़ा सा डिजाइन वाला है, तो आपको इसका आवाज भी सुनाई दे रहा होगा।
थोड़ा सा रफ टाइप है, ऐसा प्लेन नहीं है, क्योंकि प्लेन रहता है ना तो फिर यहाँ पे जैसा कपड़ा वगैरह हम मारते हैं तो धूल मिट्टी की वजह से वो स्क्रैचेस पड़ जाते हैं, तो वो मेरे को पसंद भी नहीं आया, वो पूरा लोकल लगता था। तो ऐसा वाला कुछ मैंने डिज़ाइन वाला पसंद किया है, तो ये मैंने लगा लिया और ये देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है। और आपको मैं दिखाता हूँ अभी पीछे वाले टायर का। सो हम आते हैं अभी पीछे वाले टायर के ऊपर में, जो कि 120/80/17 का टायर है, जो कि बहुत बड़ा है, लग रहा है, अच्छा लग रहा है, MRF कंपनी का टायर है। और इसके अंदर में लगाया है मैंने ये व्हील कवर। सो व्हील कवर तो बहुत प्यारा लग रहा है, जैसा आगे वाला है वैसा ही पीछे वाला भी है। और दूसरा चेंजेस किया है मैंने ये वाला, यहाँ पे जो स्विंगाम हुआ करता था अभी भी है, लेकिन उसमें थोड़ा सा बहुत चेंजेस है। मैंने अक्षु N150 और यूट्यूब का लोगो लगा के रखा है। सो इससे बहुत प्यारी बैग दिख रही है। आप पूरा प्रोफाइल देखिए, आप पीछे से ऐसे कुछ नज़र आता है, जैसे कि यहाँ से अगर कोई बाइक वाला देखता है तो उसकी नज़र डायरेक्ट वहाँ पे जाती है, क्योंकि वहाँ पे रेड और वाइट कलर के ऊपर में वो थोड़ा सा चमकता है, तो पहले नज़र जाती है उसके ऊपर में। मैं अभी आपको पूरी गाड़ी का एक प्रोफाइल दिखा देता हूँ कि गाड़ी कैसे लगती है अपने व्हील कवर के साथ में। तो आप देख सकते हैं कुछ भी मतलब गैप नहीं दिखती है, बीच में से गैप दिखती ही नहीं है, पूरा गैप जो है कवर कर लेती है जो व्हील कवर है, इसीलिए लगाया है। सो और इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि जैसे कि आप 80, 90, 100, 110, 120 के ऊपर में अगर आप गाड़ी चलाते हो तो इसमें परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत नहीं आती है। और हवा का जो प्रोसेस रहता है वो भी सही तरीके से होता है, इसमें कोई हवा वगैरह इधर उधर कोई बबल वगैरह नहीं करती है, और बहुत ही प्यारा लगता है ये वाला। सो गाइज मैं थोड़ा सा बात कर रहा था सेफ्टी की, तो सेफ्टी के बारे में मैंने थोड़ा ध्यान दिया हुआ है। अपना जो हम है, मैं गाड़ी जो है बाहर धोने के लिए डालता हूँ, और अपने वजह से किसी और को तकलीफ ना पहुँचे, और को चोट ना लगे, इसलिए मैंने एक काम किया हुआ है जो कि मेरे को लगभग 50 रुपये का पड़ा है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ 50 रुपये का काम पड़ा है। और वो भी आप भी करवा लेना, ताकि आपकी वजह से या आपकी गाड़ी की वजह से किसी को कोई नुकसान ना हो, कोई चोट ना लगे। तो इस बात का जरूर ख्याल रखना कि सेफ्टी फर्स्ट रखना है। सो आप देखिए मैंने क्या किया मेरे गाड़ी के अंदर में। सो ये देखिए मैंने किया हुआ है, ये जो नट बोल्ट है, तो यहाँ पे जो एक बोल्ट है इसका बराबर, तो ये थोड़ा सा इतना लगभग 2 इंची ये जो इसका बोल्ट है ये बाहर निकला हुआ था, तो मैंने इसको नहीं किया, पास वाले वेल्डिंग के शॉप में जाके यहाँ पे कट कर दिया है, तो आप देख भी सकते हैं। सो ये काम आप भी कर लेना, इससे क्या होगा, आगे वाले की भी सेफ्टी हो जाएंगी और आपकी भी सेफ्टी हो जाएंगी। क्योंकि क्या है ना, कभी कभी हम खुद भी धोते हैं अपनी गाड़ी को, ज़्यादातर करके खुद ही लोग धोते हैं, बाहर देना प्रेफर नहीं करते हैं, खुद ही धोते हैं। तो इससे क्या होगा, कभी कभी घाई गड़बड़ी के अंदर में हम अगर अपनी गाड़ी को धोते हैं तो अपने को चोट लग सकती है। तो इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, 50 रुपये का खाली इन्वेस्टमेंट करते हैं, और 50 रुपये की इन्वेस्टमेंट में हमारा बहुत कुछ कवर हो जाता है गाइस। थोड़ा सा ग्राइंडिंग वगैरह कर देते हैं उसको, बस थोड़ा सा 2 इंची रहता है तो उसको बस आधा इंची रखना है और बाकी पूरा ग्राइंडिंग कर देना है। तो ग्राइंडिंग वाले शॉप में कोई जाने के बाद में कोई ऐसा नहीं बोलता कि ये आपको खोलना पड़ेगा, कुछ नहीं, वो नॉर्मल तरीके से अपना ग्राइंडिंग मार देते हैं, हो जाता है काम जल्दी से। और गाइस बहुत से लोग बोलते हैं कि ये गाड़ी में से सस्पेंशन से कुचुर कुचुर की आवाज़ आती है, ब्रेकिंग बराबर होती नहीं है और टेपिट के साउंड आता है, टिक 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 टिक। तो मैं बता दूँ गाइस कि सारी बातें सही नहीं है, बस में से कुछ बात सही है कि इसमें जो टेपिड है, तो टेपिड में से बहुत ही ज़्यादा नॉइसी आवाज़ आता है, कि जैसे टिक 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 आवाज़ आता है। आप गाड़ी कितने भी स्पीड में चला लो, जैसे आप घर से निकालोगे लगभग 3 से 4 किलोमीटर का डिस्टेंस जैसे आप कवर कर लेते हो, उसके बाद में ये जो टिक टिक की आवाज़ है आपको कंटिन्यूसली सुनाई देंगी। लेकिन इसका एक सोल्यूशन है जो मैं आपको आगे में बताऊंगा, अभी नहीं बता सकता क्योंकि मेरे पास में गोप्रो नहीं है गाइज। अभी मैं कर रहा हूँ शूटिंग मोबाइल से, मेरे पास में गोप्रो नहीं है, तो गोप्रो लेने का भी मेरा बजट नहीं है गाइज, और दूसरा एक्शन कैमरा मिल नहीं रहा गाइज यहाँ पे। तो मैं कल गया था एक शॉप में, वहाँ जहाँ पे मैंने पूछा था गोप्रो, तो वो समथिंग गोप्रो हीरो 12 था, जो लगभग 42,000 का था गाइज, 42,000 का। और वो ऑप्शन दे रहे थे मेरे को कि बोले आप इसको फाइनेंस की भी कर सकते हो, लेकिन फाइनेंस तो अभी दिक्कत है मेरे को, तो इस वजह से मैं फाइनेंस वगैरह भी नहीं कर रहा हूँ। तो गाइज मैं आपको इस टेपिट के साउंड का सोल्यूशन मैं बाद में बताऊँगा। समथिंग मैंने अभी 2000 के ऊपर गाड़ी चला चुका हूँ। अभी आपको मैं मीटर दिखाता हूँ, आप मीटर देखिए, एक बार मीटर देखिए, मीटर में बता रहा है 2111 किलोमीटर में गाड़ी चला चुका हूँ। तो ये सब बातें हैं कि मैंने अगर 2000 किलोमीटर के ऊपर में अगर गाड़ी चलाया हुआ है, तो इसके बारे में मेरे को अच्छा बात बुरा बात सब मेरे को पता चला होगा। सो इसी वजह से मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि ये गाड़ी में क्या है क्या नहीं है, मेरे को सब पता है, इसमें से कौन सा प्रॉब्लम आता है, कौन सा प्रॉब्लम नहीं आता, और कौन सा प्रॉब्लम क्या करने से ठीक हो जाता है, ये भी मेरे को पता है गाइस। इसका जो टेपिट का साउंड है वो मेरे को बिल्कुल ही दिक्कत नहीं देता है, क्योंकि मेरे को पता है कि इस साउंड को कैसे कम किया जा सकता है, वो भी चलते गाड़ी में। इसके लिए कुछ आपको खर्चा नहीं करना है, किसी मैकेनिक को नहीं दिखाना है, अपने हाथ से कुछ छेड़खानी नहीं करनी है, कुछ नहीं करना है, बस गाड़ी चलाते
चलाते हुए बस एक काम करना पड़ता है आपको, जो मैं आपको आगे मैं बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा, बाद में बताऊंगा, क्योंकि मेरे को भी अभी थोड़ा सा भरोसा तो हुआ है कि मेरे को वो काम करने से मेरा टेप हिट का साउंड कम आता है, नॉइस जो है कम आता है, कम इरिटेट करता है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि वो काम करने से नहीं क्या वो पूरा टेप हिट का साउंड जो है पूरा गायब ही हो जाता है, पूरा का पूरा गायब हो जाता है। वो लगता ही नहीं कि इसके अंदर में टेप हिट का प्रॉब्लम वगैरह है, कुछ ऐसा कुछ भी नहीं लगता है गाइस। तो सुनी बातें पर मत जाना, जो मैं बता रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से अभी 2111 किलोमीटर में गाड़ी चला चुका हूँ। फर्स्ट सर्विसिंग भी हो चुका है, अभी सेकंड सर्विसिंग आने वाला है 5000 में, तो 3000 किलोमीटर भी अभी चलेगी गाड़ी अभी, क्योंकि मैं बाहर में भी जाऊँगा, नागपुर से बाहर भी जाने वाला हूँ, बड़े बड़े टूर करने वाला हूँ। तो इसके भी मैं अपडेट आपको कंटिन्यूसली इस चैनल पे आपको देखने को मिलेगा। अक्सू N150 के ऊपर में आपको इस सारी डिटेल आपको मिल जाएंगी। तो मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ अभी इसके जो मोनो सस्पेंशन जो है। तो आप देख सकते हैं अभी जो है इसका जो हालत है वो है ख़राब, सही है गाइस। तो यहाँ पे क्या हुआ है, कीचड़ वगैरह मिट्टी वगैरह लग चुका है, पूरा धूल मिट्टी वगैरह से ये भर चुका है। तो होता क्या है ना, वो सस्पेंशन अप एंड डाउन होता है तो उसमें डस्ट भी अंदर चला जाता है, थोड़ा बहुत डस्ट भी जाता है। उस वजह से क्या होता है ना, उसका कुचुर का आवाज़ जो होता है वो बढ़ जाता है। तो बहुत सारे लोग इसके ऊपर में ध्यान ही नहीं देते कि उसके ऊपर में भी थोड़ा सा पानी मारना चाहिए। एटलीस्ट मेरे हिसाब से सुबह अगर आप गाड़ी चालू कर रहे हो, जैसे आप गाड़ी का वार्म अप करते हो, जैसे 15 सेकेंड 30 सेकेंड जो भी कोई करता है, तो क्या करना, 2-3 डब्बे पानी ले लेना, 2-3 डब्बे पानी लेके ऐसा पीछे से उसके ऊपर में डाल देना। पीछे से उसके ऊपर में डाल दिया तो उसका मतलब क्या हो गया, उसके ऊपर में जो मिट्टी वगैरह जो लगी हुई है, धूल मिट्टी सब जो है, डस्ट वगैरह, वो पूरा का पूरा वहाँ से निकल के नीचे आ जाएगा। तो आपका जो सस्पेंशन जो है वो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, चमक जाएगा, वो पूरा बढ़िया तरीके से काम करेगा। और फिर जो अप डाउन होगा उसको अंदर में उसकी आवाज़ नहीं आएगी। अब तक मेरे को ये गाड़ी के अंदर में एक भी बार उसका आवाज़ नहीं आया है। मैं सब ये बातें बता रहा हूँ तो मैं आपको यूट्यूब के वीडियो देख के मैं आपको बातें बता रहा हूँ कि इसमें से आवाज़ आती है ऐसा वैसा, वो सब मेरे इसमें नहीं आता है, ठीक है गाइस। मैं आपको ये 100% क्लियर कर दूं कि मेरे बाइक के सस्पेंशन में से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आता है। तो आप इस तरीके को ट्राई करके अपना जो सस्पेंशन है उसकी लाइफ बढ़ा सकते हो और उसका आवाज़ भी बंद कर सकते हो। ये परमानेंट सोल्यूशन है गाइस। उसको सुबह 1-2 मग्गे से पानी मार देना, तो आपका पूरा दिन अच्छा रहेगा। आपको कोई करने की जरूरत नहीं है, ना उसमें ऑयल स्प्रे करने की नहीं, ना लुब्रिकेंट करने की, कुछ भी जरूरत नहीं है उसके ऊपर में, ना तो आपको मैकेनिक को दिखाने की जरूरत है। तो उसको एक काम करना, पानी मार देना, आपका काम हो जाएगा। और बाकी सारी बातें तो आपको पता ही है, मेरे चैनल पे सारी वीडियो डली हुई है। अभी जल्दी मैं इसका माइलेज टेस्ट भी निकालूंगा, जो कि गोप्रो नहीं है, इस वजह से मेरा बहुत काम अटका हुआ है। अभी मोबाइल से मेरा जितना हो सकता है मैं उतना काम करता हूँ। और क्योंकि गाइस मेरे पास में गोप्रो नहीं है तो मैं सीमित रहता हूँ अभी, क्योंकि मोबाइल सिटी एरिया में अलाउड नहीं रहता है, इस वजह से मेरा काम थोड़ा सा अटक जाता है। तो गाइस मैं ट्राई करूँगा कि जल्दी से जल्दी मेरा गोप्रो आ जाए, गोप्रो नहीं एटलीस्ट एक्शन कैमरा तो आ जाए, कोई ना कोई तो आ जाए अच्छा सा। बस मैं ये ट्राई कर रहा हूँ कि कोई ना कोई अच्छा सा मेरे को एक्शन कैमरा मिल जाए। तो गाइज अगर आप अपने भाई को आगे बढ़ाना चाहते हो, मेरे को एक गोप्रो लेना है, और गोप्रो लेने के लिए सबसे पहला रास्ता जो रहता है, इस वीडियो के ऊपर में लाइक, कमेंट, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब। अगर आप जितना तेजी से करोगे उतना ही अच्छे जल्दी से मैं गोप्रो ले पाऊंगा गाइस। क्योंकि कैसा है ना कि यूट्यूब पे पेमेंट तभी देता है जब आपके कुछ बड़े सब्सक्राइबर वगैरह हो जाए, बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर हो जाए, आपका वॉच टाइम कंप्लीट हो जाए, ऐसा कुछ हो जाए तो ही आपको यूट्यूब पेमेंट देता है गाइस। और उसके लिए भी मेरे पास में बहुत समय, लगभग मैं तो मान लेता हूँ कि 2 साल तो है ही मेरे पास में लगभग। अभी मैं ऐसा नहीं बोलता कि 1 महीने के अंदर में मेरा इतना पेमेंट वगैरह सब कुछ आ जाएगा। तो गाइस अभी आप देखो, आपके ऊपर में है पूरा डिपेंड कि मैं गोप्रो लूँ ना लूँ, क्योंकि मैं 5-10 हज़ार का एक्शन कैमरा तो ले ही सकता हूँ, वो मैं ले लूँगा। लेकिन गोप्रो की बात जो रही वो 42,000 का है गाइस। 42,000 अभी कोई छोटा अमाउंट नहीं है जो जेब से निकाले और ले लिया, ऐसा तो मैं नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे पीछे में घर परिवार भी है, सबको देखना है, गाड़ी को भी मेंटेनेंस लगता है, और इसमें मॉडिफिकेशन करने का है। और इसके जो अलॉय व्हील है उसके ऊपर में जो मैंने व्हील कवर जो लगाया है उसके ऊपर में भी अभी थोड़ा सा अपना चैनल का नाम वगैरह ब्रांडिंग करनी है, थोड़ा सा यहाँ पे भी करूँगा। अभी टैंक के ऊपर मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे टैंक के ऊपर में भी थोड़ा सा प्यारा लगेगा। सो गाइज मैं ये सब सोच रहा था। सो गाइज आई होप सो आपको ये सारी बातें अच्छी लगी होंगी। अगर आपको अच्छी लगी होंगी बातें तो आप इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और कमेंट में अपनी राय जरूर बताना कि आपको ये गाड़ी कैसी लगती है। इसके ऊपर में आपको और क्या क्या डिटेल में आपको वीडियो चाहिए। सो आपका भाई आपके लिए सारी वीडियो बनाएगा और आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देगा कि आपको क्या करने से क्या हो सकता है। ठीक है गाइज, जो भी कोई प्रॉब्लम आता है गाड़ी में, तो आप अपने गाड़ी में जो भी कोई प्रॉब्लम आता है तो आप इस भाई के वीडियो में कमेंट करना। आपका भाई आपके लिए ये इस गाड़ी में से जो भी कोई प्रॉब्लम होता है वो सोल्यूशन करके आपको जरूर वीडियो बना के दिखाएगा गाइस। बस आपको एक ही काम करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है।
ठीक है गाइस, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और आपका भाई आपके लिए ऐसी प्यारे प्यारे वीडियो लाता रहेगा। सो गाइस, आप सभी लोगों का धन्यवाद कि आपने मेरे इस वीडियो को देखा यहाँ तक कि अपना साथ बनाए रखा और आगे फ्यूचर में भी अपना साथ निभाते रहिएगा गाइस। इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना वीडियो को और कमेंट में अपनी राय जरूर बताना गाइस। इतना काम जरूर करना है, आपके छोटे भाई के लिए जरूर करना। और आगे में भी मैं अपने अच्छी वीडियो लाते रहूँगा, आपको पूरी वीडियो डिटेल में मिलेगी सभी कुछ। और गोप्रो वगैरह भी लूँगा मैं अभी, तो उसकी भी मैं वीडियो वगैरह बनाऊँगा। सो आपको वो वीडियो जो है इसी चैनल के ऊपर में देखने को मिलेंगी। सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के ऊपर में। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।